व्यूवर्स, ये अलीरेबर कंपनी का फ़ैन है। आरएफ कार्ड लगा हुआ है, आइकॉन मॉडल है, एसी डीसी इन्वर्टर हाइब्रिड फ़ैन है, 30 वाट में है, इलेक्ट्रिक शीट में तैयार किया हुआ है। रजिस्टर्ड कंपनी है। इसके बाद इसकी वारंटी 5 साल मोटर है, 1 साल कार्ड है, दुकान की वारंटी है, कोई भी मसला दुकान पे चेंज हो जाएगा। दूसरी बात एक्सचेंज ऑफर है, कोई भी आप अपना पुराना फ़ैन लेके आए कॉपर में और 3500 रुपये ऊपर दे के नया फ़ैन आप ले जाए। अलीरेबर कंपनी का है, एसी डीसी दोनों है। इसमें आपको ये डिज़ाइन भी मिल जाएंगे और कलर भी मिल जाएंगे।